बड़ों के लिए सेम खांसी की दवाई और बच्चों के लिए भी वही खांसी की दवाई। जैसे खांसी कई तरीके की होती है, वैसे ही कफ सिरप भी अलग अलग तरीके के होते हैं। जैसे प्रोडक्टिव कफ के लिए अलग और ड्राई कफ के लिए अलग, बच्चों के लिए अलग और बड़ों के लिए अलग। बट मार्केट में कई सारे ब्रांड्स ओवर द काउंटर बिकते हैं जिन्हें बिना जानकारी लेना आपके लिए जानलेवा हो सकता है। जी हाँ, बिना प्रिस्क्रिप्शन ऑफ द डॉक्टर कोई भी कफ सिरप ना लें, क्योंकि कुछ कफ सिरप में डायथेनाइल ग्लाइकोल या पॉलीथेन ग्लाइकोल है। इसके वजह से आपके किडनीज पे डायरेक्ट नुकसान पहुंच सकता है। जी हाँ, ये वो सब्सटेंस है जो ब्रेक फ्लूइड आपके कार या बाइक के ब्रेक फ्लूइड्स में यूज किया जाता है या फिर ऑयल पेंट्स में। जी हाँ, बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन कोई भी खांसी की दवाई लेना खतरनाक हो सकता है। थैंक यू।